हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर केतन शाह अहमदाबाद गुजरात से। मैं आज बात करूंगा होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है सैम्ब्यूकस निग्रा। खास करके एक वीडियो किसको देखना है कि जो अभी अभी पेरेंट्स बने हैं, या तो वो दादा दादी की जिसके घर में 1 साल से कम उम्र का बच्चा हो, या तो कोई नया मेहमान घर में आने वाला हो। मतलब ये दवाई 1 साल की उम्र तक के बच्चों के लिए ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। नो डाउट बड़े के लिए भी है, मैं सिम्टम्स बताऊंगा। लेकिन क्या होता है कि जिसको इन्फेंट बोलते हैं, 1 साल से कम उम्र के बच्चे को इन्फेंट्स बोलते हैं, तो उसका नाक बंद हो जाता है और पेरेंट्स काफ़ी परेशान हो जाते हैं। वो क्या करेंगे, नाक में नेज़ल ड्रॉप्स डालेंगे और उस नाक बंद होने की वजह से बच्चा बहुत परेशान रहता है। पता कैसे चलता है नाक बंद हो जाता है? वो रात को तो अगर नाक बंद हो गया तो मुंह खुल जाता है बच्चे का। और कई बार क्या होता है कि जब फीडिंग लेते हैं, बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग लेता है, तब वो फीडिंग ले नहीं पाता है। नाक बंद हो जाने की वजह से जैसे ही फीडिंग के लिए निपल मुंह में जाएगा, वो मुंह बंद नहीं कर पाएगा, मुंह से सांस लेता है। इसलिए जो बच्चे फीडिंग नहीं ले पाते हैं तो समझना कि उसका नोज ब्लॉक है। तो नाक बंद होने की वजह से जो बच्चा सांस लेता है उसमें एक आवाज़ आती है जिसको स्नफल्स बोलते हैं। तो स्नफल्स ऑफ द इन्फेंट इसका मेन ये है। नाक ड्राई होता है, सांस लेता है तो आवाज़ आता है, बच्चा रोता है तब भी आवाज़ आती है। तो इस तरह के नोज़ बंद होने की वजह से जो भी प्रॉब्लम हो तो आप सैम्ब्यूकस निग्रा मेडिसिन सोच सकते हैं। और मेडिसिन में मेरी प्रैक्टिस में यूज़ करता हूँ लाइकोपोडियम, नक्सोमिका और एमोनियम कार्ब, इवन ट्यूक्रियम एमवी करके एक मेडिसिन है। ट्यूक्रियम एमवी नोज़ में जब पोलिप्स होते हैं, मस्से होते हैं, उसमें यूज़ होता है। लाइकोपोडियम बच्चा भी पेट की तकलीफ, उसको गैस ज़्यादा होता है, शाम को 4 से 8 बजे तक वो रोने लगता है। बच्चा खाने बैठता है लेकिन खा नहीं पाता है, दुबला पतला बच्चा होता है। नक्सोइका का बच्चा को ठंड ज़्यादा लगती है, उसको भी पेट के प्रॉब्लम होती है, बार बार टट्टी जाना। तो और वो बच्चा थोड़ा क्रैंकी भी होता है। तो इस तरह से, और एमोनियम कार्ब में छींके आएगी, छींके के साथ पानी निकलेगा। एक और दवाई मैं यूज़ करता हूँ जो बड़ों में भी बहुत यूज़ करता हूँ साइनस में, वो काली बाइक्रोमिकम है, स्टिक्टा पी है। काली बाइक्रोमिकम में क्या है, थिक डिस्चार्ज आएगा। स्टिक्टा में क्या है कि नोज जो है सूखा रहेगा। तो इस तरह की सारी दवाई ये यूज़ करता हूँ। लेकिन जब 1 साल से कम बच्चा हो और उसको नाक बंद होने का प्रॉब्लम है तो सैम्ब्यूकस निग्रा जरूर सोचना चाहिए। अब रेस्पिरेटरी सिम्टम्स क्या होता है कि बच्चा रात को सो गया हो और सडनली सफोकेटिव अटैक आएगा, जैसे सांस लेना बंद हो गया और बच्चा बैठ जाएगा, उसको खांसी शुरू हो जाएगी। तो मिडनाइट में जो खांसी शुरू हो जाती है, बच्चा सो नहीं पाता है, उसको बैठ जाना पड़ता है, जैसे कि सांस उसको नहीं आ रही है। और किसी को सांस नहीं आए तो क्या होता है, उसका चेहरा ब्लूइश हो जाता है, बॉडी ब्लूइश हो जाता है। तो नाक बंद होना और इस तरह के सफोकेटिव अटैक और खांसी आना, बुखार के पहले खांसी आना, और उसमें क्या है, पेशेंट सांस इजीली ले पाएगा, इनहेल अच्छे से कर पाएगा, लेकिन बाहर निकालने में तकलीफ होती है। एक मेफाइटिस मेडिसिन है जो एनिमल्स में से बनती है। मेफाइटिस में भी सेम सिम्टम्स है। ये दवाई में क्या है कि बच्चा वैसे अच्छा बॉडी वाला होता है, मतलब हेल्दी बच्चा होता है, लेकिन सडनली उसका वेट लॉस हो जाता है, तब आपको सैम्ब्यूकस सोचना चाहिए। आयोडम भी है, ट्यूबरकुलिनम भी है। लेकिन ये मेडिसिन में क्या है कि बच्चा कितना भी खाता है उनका वेट नहीं होता है। एब्रोटिनम है तो उनका वेट नहीं होता है। बहुत बच्चा, आयोडम बच्चा बहुत खाता है लेकिन उसका वेट नहीं होता है। लेकिन सैम्ब्यूकस में क्या होता है, बच्चा हेल्दी होता है और उसका वेट लॉस हो जाता है। सैम्ब्यूकस प्रिस्क्राइब करने के लिए एक सिम्टम्स बहुत
कंफर्म करने के लिए ज़रूरी है वो उसका पसीना। बच्चा सो रहा है, उसको पसीना नहीं होता है, बच्चा क्या कोई भी पेशेंट सो रहा है उसको पसीना नहीं होता है, लेकिन जैसे ही उसकी आंख खुल गई, जग गया पेशेंट, तो उसको पूरे बॉडी में पसीना हो जाएगा। तो पसीना ड्यूरिंग द वेकिंग आवर, उसमें आप सेम्ब्यूकस सोच सकते हैं। तो अगर नाक बंद होने के साथ या रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम के साथ या किडनी के प्रॉब्लम के साथ, हार्ट के सिम्टम्स के साथ, कभी भी जब आपको एक पसीना का सिम्टम्स मिले, बहुत कम मेडिसिन में है, आप उसको कोनियम से भी कंपेयर करना। तो जैसे ही आँख खुले और पसीना हो जाए, वो है सेम्ब्यूकस नाइग्रा। और कोई भी सिम्टम्स के साथ जब आपको एक सिम्टम्स मिले तो ज़रूर प्रिस्क्राइब करना। बच्चे में प्रॉब्लम कब होता है? अगर वो डर गया, कुछ सडन ऐसा हो गया कि बच्चा डर गया और डरने के बाद उसको सफोकेटिव अटैक आया, रोने लगा, रोने की वजह से खांसी आ गई या तो बुखार आ गया, तो सेम्ब्यूकस नाइग्रा एलिमेंट्स फ्रॉम फ्राइट आप सोच सकते हैं। और मेडिसिन में ऐसे सिम्टम्स में यूज़ करता हूँ, वो है एकोनाइट और ओपियम, जिसमें सडन फ्राइट की वजह से प्रॉब्लम होता है। एक्यूट रेमेडी है एकोनाइट। आपको पता है कि मेरे पास ऐसे केस थे कि बच्चा रात को अंधेरे से डर गया, तो कुछ नहीं था उसको, लेकिन जैसे ही वो सुबह उठा तो 103 104 बुखार आ गया। तो सडन राइज ऑफ टेम्परेचर बिकॉज ऑफ द फ्राइट, आप एकोनाइट दे दो। अगर कोई बच्चे को कॉन्स्टिपेशन है वगैरह है और उसको इस तरह के सिम्टम्स हो, तो आप ओपियम दे सकते हो। बच्चा सोता रहता है ज़्यादा बुखार के वक्त, इस वक्त भी आप ओपियम, और डर की वजह से बुखार आया तो ओपियम आप सोच सकते हो। तो ये हुई डर की बात। और कुछ लोग एंग्जाइटी की वजह से या तो सेक्सुअल ओवर यूज़ की वजह से उनको प्रॉब्लम होता है, उसमें भी आप सेम्ब्यूकस सोच सकते हैं। और भी मेडिसिन है, काली फॉस और एसिड फॉस, ये दोनों मेडिसिन भी जब सेक्सुअल ज़्यादा, किसी ने ज़्यादा सेक्सुअली एक्टिव हो, उसको बहुत भुगतता हो, तो ये दवाई है, काली फॉस है, एसिड फॉस है, या तो सेम्ब्यूकस नाइग्रा आप सोच सकते हैं। सेम्ब्यूकस नाइग्रा किडनी की अच्छी दवाई है। किडनी में क्या होता है, एक्यूट नेफ्राइटिस और किडनी प्रॉब्लम की वजह से पूरी बॉडी में उसको सूजन आ जाता है, तब सेम्ब्यूकस नाइग्रा आप सोच सकते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे प्रॉब्लम है जिसमें आप सेम्ब्यूकस नाइग्रा सोच सकते हैं। लेकिन जो मेन सिम्टम्स है, नोज़, रेस्पिरेटरी और कोई भी सिम्टम्स के साथ जब पसीना आता है, उस वक्त सेम्ब्यूकस बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं। अब मैं बताऊँ कौन सी पोटेंसी में मैं यूज़ करता हूँ, तो ज़्यादातर मैं ये 30 पोटेंसी में यूज़ करता हूँ। और लोग पूछते हैं कि बच्चे को, इन्फेंट को आप कैसे दवाई दे सकते हैं, कौन सी एज पे बच्चे को दवाई दे सकते हैं होम्योपैथिक। तो मैं बोलता हूँ पहले दिन के बच्चे को भी आप होम्योपैथिक दवाई दे सकते हैं। मदर का जो ब्रेस्ट फीड होता है उसमें आप 1 या 2 पीस डाल के उसको दे सकते हो। और अगर बच्चा बड़ा हो गया हो, 3 महीना, 4 महीना, 5 महीना, तो आप उसको डायरेक्ट भी आप ये रख सकते हैं दवाई, तो उसमें कोई प्रॉब्लम है। थोड़ा ऊपर सिटिंग पोजीशन में ला के उसके मुंह में डाल दो। अगर लेकिन 1 महीना 2 महीने का बच्चा है, कम एज का बच्चा है, तो आप उसको 30 पोटेंसी में ही सबको देना है, लेकिन मदर के बेस्ट फीड के साथ उसको देना है। तो ये सारी बातें थी सेम्ब्यूकस नाइग्रा की। आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। थैंक यू वेरी मच।